और मैंने अमेज़ॉन से कुछ ऐसी चीज़ मंगाई है जो आपको थोड़ा बहुत टर्बो का मज़ा दे सकती है। तो ये रही वो चीज़ जो मैंने अमेज़ॉन से मंगाई है। तो चलो एक बारी मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये मैंने थोड़ा सा हाथ से कस रहा हूँ मैं अभी। तो अभी हो चुकी है पूरे अच्छे तरीके से फिट। और अब ज़रा इसका साउंड सुनते हैं। तो ये देखो भाई। तो चलो एक बारी मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि जब आप इसे चलाओगे तब कैसा ये साउंड निकालेगी। तो ठीक है, अभी मैं ज़रा आपको दिखाता हूँ। रुको, मैं इसे चलाता ही हूँ। सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मैं आपका भाई हार्च और आप सभी देख रहे हो HC नोमैडिक। और आज जो मैं एक चीज लेकर आया हूँ, थोड़ी एक्सपेरिमेंटल वीडियो आज बनने वाली है भाई अपनी। तो भाई आपने थंबनेल में देखा होगा, मैंने टर्बो करके एक थंबनेल बनाया था। ठीक है, हो सकता है कई बंदों ने वो चीज ही देख के इस वीडियो पे क्लिक करा हो। और मैंने अमेज़ॉन से कुछ ऐसी चीज मंगाई है जो आपको थोड़ा बहुत टर्बो का मजा दे सकती है। पर वो चीज जो मैंने मंगाई है भाई, वो गाड़ियों के लिए है। पर मैं आज वो अपनी रॉयल एनफील्ड बुलेट में लगाकर देखने वाला हूँ कि कैसा साउंड निकल कर आने वाला है। बाकी मेरे को भी नहीं पता कि वो कैसा परफॉर्म करती है, मैंने भी सिर्फ वीडियोस ही देखी है उसकी। तो मैंने सोचा चलो यार एक बार इसे मंगाते हैं और खुद टेस्ट करते हैं कि ये कुछ करती भी है या नहीं करती। कहीं आपका पैसा वेस्ट तो नहीं होगा ये चीज मंगा के, इसलिए मैंने पहले मंगा ली। और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि भाई ये वर्थ है लेना या नहीं है, ये भी आपको इस वीडियो में पता लग जाएगा। तो बाकी जल्दी से शुरू करते हैं भाई इस वीडियो को। बातें हुई बहुत। बाय द वे, माय नेम इज हर्ष एंड यू वाचिंग HC नोमैडिक। तो भाई ये रही वो चीज़ जो मैंने अमेज़ॉन से मंगाई है। और हो सकता है मैंने थंबनेल में आपको दिखा दी हो, अगर नहीं दिखाई हो तो भाई अभी दिखा देता हूँ। अभी इसे थोड़ा इसके पैकेट खोलता हूँ मैं। तो चलो भाई अभी इसे खोलना चालू करते हैं। और अच्छे तरीके से पैक कराया है अमेज़ॉन ने इसे। तो मैं तो इसकी फाड़ा फूड़ी करने वाला हूँ अब। तो ये खुल गया भाई इसका पैकेट। और ये आ गया भाई वो सामान जो हमने मंगाया है अमेज़ॉन से। एक बार मैं आपको ये भी खोल के दिखाई देता हूँ। ये तो कुछ ज़्यादा ही तगड़ी पैकिंग करती है भाई इसकी। इसके लिए हमें चाबी की ज़रूरत पड़ेगी। चलो अब इसे खोलते हैं। सो दोस्तों ये रही वो चीज़ जिसके बारे में मैं बात कर रहा था, अब हो चुकी है भाई, ये पैकेट से निकल चुकी है। अब इसका कमाल देखते हैं। ये है तो वैसे छोटी सी चीज़, पर देखते हैं ये अपनी बुलेट में कैसा परफॉर्म कर पाती है। और ये बनी है भाई वैसे तो गाड़ी घोड़ों के लिए, पर मैं इसे अपनी बुलेट में लगाकर देखने वाला हूँ। ओल्ड बुलेट में ये चीज़ आती थी पहले, एक सीटी की आवाज़ आती थी ओल्ड बुलेट में। सलेंसर में एक वो जाली लगती है, पर मैं इसमें वो नहीं लगा रहा, मैं इसमें ये लगा रहा हूँ। तो चलो अब इसे जल्दी से फिट करते हैं और आपको भी बताता हूँ ये आप कैसे फिट कर सकते हो अपनी रॉयल एनफील्ड बुलेट में। सबसे पहले तो आपको एक भाई ये चाबी चाहिए 8 नंबर की, जिससे आप ये वाला बोल्ट जो है इसका ये कस सको और खोल सको। ठीक है, अभी तो ये पूरा कस रखा है। एक बारी मैं इसे खोल लेता हूँ। और एक बारी मैं सोच रहा हूँ इसे पूरा अच्छे तरीके से फिट करने से पहले एक बारी आपको इसका साउंड भी सुनाई देता हूँ। इसे ये मैंने यहाँ लगा दिया। तो भाई ये हो गई अपनी बुलेट ऑन। और अब इसे ज़रा स्टार्ट करते हैं। ठीक है, ये मैंने स्टार्ट कर दी है। और अब ज़रा आप इसका साउंड सुनो। तो कुछ ऐसा साउंड आपको सुनाई देगा अगर आपने ये विसल लगा रखी है। इसका नाम है भाई टर्बो विसल। इसे ज़रा निकाल देना। तो अब ये बाहर आ चुकी है। एक बारी अब साउंड सुनो। तो अब कुछ ऐसा साउंड आपको सुनने को मिलेगा। तो चलो एक बारी इसे फिट कर लेते हैं और एक बारी मैं आपको जब ये चलेगी तब भी इसका साउंड सुनाई दूंगा। ठीक है, तो चलो एक बारी मैं इसे जल्दी से फिट कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे फिट करना है। तो भाई इसे फिट करने के लिए आपको सिंपल है, इसे बस अंदर इस तरीके से रख दो। और ये ज़रूर नोटिस करना कि एकदम सेंटर में फिट हो ये चीज़। ठीक है ना, अब इसे यहाँ से कस दो और एकदम सेंटर में होनी चाहिए। ये मैंने थोड़ा सा हाथ से कस रहा हूँ मैं अभी। ठीक है, अभी हाथ से जितनी कस सकती थी मैंने कस दी है। और अब इसे हम चाबी से कस देंगे। ठीक है, मैंने इसे नीचे नहीं यार, मैंने तो इसे ऊपर ही लगा दिया क्योंकि यहाँ से मेरे को इसे कसने में आसानी हो रही थी। तो अब ये हो चुकी है पूरे अच्छे तरीके से फिट। तो अब ज़रा इसका साउंड सुनते हैं। अब मैंने कर दिया भाई अच्छे तरीके से फिट। और अब ज़रा इसका साउंड सुनो, पिकर पकड़े। तो ये देखो भाई,
हाँ, और बिना एक्सीलेटर दिए ज़्यादा अच्छी आवाज़ आ रही है इसमें। लग रहा है सलेंसर में कोयल फंस गई। मस्त साउंड आ रही है भाई, एकदम एकदम प्यारी सी साउंड आ रही है और वर्थ है। अगर आपको ये ओल्ड बुलेट वाला साउंड पसंद है तो आप ये चीज़ लगवा सकते हो भाई अपनी रॉयल इनफील्ड बुलेट में। और इसका प्राइस भी कुछ ज़्यादा नहीं है, तो चलो एक बार इसका मैं लिंक भी गेर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अगर आपको लेनी हो ये चीज़ तो आप ज़रूर ले सकते हो। साउंड तो काफ़ी अच्छा है ही है, बस एक आपको ये चीज़ थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा भाई, ठीक है ना। ये थोड़ा दिखेगा पर बुरा नहीं लग रहा। और इसको फिट करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ 8 नंबर की चाबी चाहिए। ये एकदम मस्त तरीके से फिट हो जाएगा। और ये थोड़ा सा मैंने पहली बार कुछ ऐसा एक्सपेरिमेंट करा है। ये चीज़ वैसे गाड़ियों में लगती है पर आज मैंने अपनी बुलेट में लगा दी है। और मेरे को देखो, सुनो, आपको ये ऐसा कमेंट मत करना कि भाई हमने तो ये बाइक में भी देखी है। मैंने नहीं देखी भाई अभी तक बाइक में ये चीज़ करते हुए किसी को, पर मैंने अपनी बुलेट में कराया। मेरे को तो ये वीडियोस भी इसकी गाड़ियों में ही लगते हुए देखी है मैंने। तो चलो एक बारी मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि जब आप इसे चलाओगे तब कैसा ये साउंड निकालेगी। तो ठीक है, अभी मैं ज़रा आपको दिखाता हूँ, रुको मैं इसे चलाता ही हूँ। तो भाई आपको कुछ आइडिया लग गया होगा कि भाई इसका कैसा साउंड रहेगा अगर आप इसे चलाते हो। बाकी यही थी कुछ अपनी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को करना लाइक, चैनल को करना सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं आपसे फिर दोबारा किसी और नई वीडियो में किसी और नए कंटेंट के साथ। तो ओके भाई, राम राम।